हाय गाइस, तो आज हम लोग बनाएंगे एक केक जो कि बहुत ही इजी है और बनाने के लिए ज़्यादा चीज़ें भी नहीं लगती और आप लोग ये घर में बहुत इजीली बना सकते हो बाज़ार नहीं जाके। तो उधर ज़्यादा चीज़ें भी नहीं लगते, मतलब इंग्रेडिएंट्स जो है ज़्यादा नहीं लगते, बस 5 ही इंग्रेडिएंट्स लगते हैं। चलो आपको दिखाती हूँ। पहले हमको लगेगा मैदा, दूध, चीनी, अमूल बेल्जियन चॉकलेट जो कि है बहुत स्मूथ एंड क्रीमी डार्क चॉकलेट, और इनो जो कि केक को फुलाता है। और अगर आप लोग चाहो तो ये वाला मिक्सी यूज़ कर सकते हो। और हमको ये दोनों चीज़ें भी ऐड करना पड़ेगा जो कि है रिफाइंड ऑयल और केला। इधर हमको एक बाउल चीनी को पूरा मतलब अच्छे से ग्राइंड कर लेना है पहले, क्योंकि ये बहुत मोटा मोटा चीनी है। अच्छे से लेके उसके बाद इसको ग्राइंड करना पड़ेगा हमको। बंद कर लेते हैं अच्छे से। ये देखो ग्राइंड हो रहा है। फिर चीनी के अंदर केला डाल के, 2 केले डाल सकते हो आप अगर आपका मन करे। 2 केले डालकर फिर उसको बंद करके फिर से मिक्स करना है, मतलब ग्राइंड करना है उसको अच्छे से। जितना तक हो सके इसको अच्छे से मिलाए आप, मतलब जितना तक हो सके आप इसको मिलाने का कोशिश कीजिए और अच्छे से कीजिएगा, क्योंकि अगर बैटर अच्छा नहीं होगा तो केक भी अच्छा नहीं होगा। अब इधर हमने मैदा डाल दिया है। फिर ये देखिए हमारा मैदा। मेरी मम्मी कुछ लाने जा रही थी तो मैं मैदा को ही वीडियो कर रही थी। मैदा, फिर दूध आपके हिसाब से डालिए। आपके जितना आपने मैदा डाला है उतना ही दूध डालिए। अगर आपने मैदा कम डाला है तो कम दूध डालिए, अगर आपने मैदा ज़्यादा डाला है तो ज़्यादा दूध डालिए। और इसको अच्छे से बैटर को अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद देखते जाइए क्या होता है। पूरा अच्छे से मिक्स होने के बाद इसको धीरे धीरे ऑफ़ करना है, फिर से ऑन करना है। ऑन करके अच्छे से मिक्स हो गया। जैसे कि आप देख ही सकते हो इधर कितना अच्छे से मिक्स हो रहा है। बैटर बहुत अच्छे से बन गया था। ये देखो ऐसा ही बैटर चाहिए। उसके ऊपर हमने इनो डाल दिया। इनो डालने के अच्छे से पूरा 1 पैकेट, आप लोग 2 पैकेट डालो तो अच्छा है। और फिर हमने उधर डार्क चॉकलेट जो मतलब था उसको डाल दिया आधा, क्योंकि हमको ज़्यादा डार्क चॉकलेट नहीं चाहिए। फिर उसको अच्छे से मिला दिया, जितने भी अच्छे से हो सके मिला दिया उसको अच्छे से मिक्स होने दीजिए। जितना देर तक मतलब अच्छे से मिक्स नहीं होता है बंद कीजिए। बहुत ही अच्छे से मिक्स करना पड़ेगा। इसके ऊपर रिफाइंड ऑयल डालना है आपको। एकदम ज़्यादा भी नहीं डालना है, कम भी नहीं डालना है, एकदम मतलब आपको अच्छे से डालना है। उसके बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है आपको। आप चाहे तो इसको चला के भी मिक्स कर सकते हो। हमने इधर चम्मच से मिक्स किया है। बैटर पूरा ऐसा ही होना चाहिए, ज़्यादा लिक्विड भी होना नहीं चाहिए, ज़्यादा सॉलिड भी होना नहीं चाहिए, बिल्कुल ऐसा होना चाहिए जैसा मैंने आपको दिखाया है। और फिर एक बाउल में आप अच्छे से तेल लगा दीजिए और जो है उसको अच्छे से डाल दीजिए। और मेरी मम्मी मतलब एक में ज़्यादा करके नहीं डालने से और एक में डालने से अच्छा होता है, तो हमने 2 बाउल लिया था, दोनों बाउल में थोड़ा थोड़ा करके अच्छे से डाल दिया। एक बाउल में डाला, उसके बाद दूसरे बाउल में भी डाल लिया हमने। एकदम अच्छे से डालना चाहिए हमको, एकदम मस्त होना चाहिए। इधर तो अभी पूरा भरा नहीं है, लेकिन देखना ये पूरा भर जाएगा। ये पूरा एकदम अच्छे से भरना चाहिए, जितना तक आपके पास हो सके। ये देखिए अभी तो दोनों भर गया है। और इसको अभी हम लोग ओटीजी में डालना पड़ेगा। ये देखिए हमारा ओटीजी जो कि थोड़ा सा पुराना हो गया है। हमने इसको थोड़ा सा गर्म होने को डाल दिया था। इधर हमने 10 मिनट से ज़्यादा दिया है
और टेम्परेचर रखा है 100 डिग्री। फिर इसको हमने ट्रे में रख के घुसा दिया। अच्छे से देने के बाद फिर ये अगर हाथ में लगाना तो आपको मतलब लग जाएगा, तो अच्छे से डाल देंगे। फिर ये ऊपर डाला था तो इसको नीचे डालने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन फिर इसको ऊपर ही डाल दिया। टेम्परेचर आपको मतलब आपका OTG जैसे तरीक़ा का है वैसे करके डालना चाहिए आपका OTG, समझ में आया। फिर हमने छोड़ दिया धीरे धीरे इसको अच्छे से जो डार्क चॉकलेट था आधा उसको अच्छे से चॉप करना स्टार्ट कर दिया। फिर उधर हमने थोड़ा सा चॉकलेट चॉप कर लिया था, मतलब हमको अच्छा चॉकलेट था वो, तो मैंने सोचा कि ज़्यादा नहीं ऊपर देने के लिए, तो हमको बस 5 पीस था तो 2 पीस मैंने चॉप कर लिया था ऑलरेडी और 3 पीस बच गया था। तो मैं फिर मम्मी को पूछ के आई कि और कितना चाहिए, तो फिर मेरी मम्मी ने बोला कि थोड़ा और डाल दे, क्योंकि और थोड़ा बड़ा करके डाल, क्योंकि इतने कम चॉकलेट में तो नहीं होगा। क्या तुझे इतना भी नहीं पता है? क्या ही केक बनाने आ रही है तू, कुछ भी मतलब। अच्छे से डाल, अच्छे से काट तू पहले, उसके बाद डालने का कोशिश करना। अच्छे से काट। फिर हमने इनफ चॉकलेट काट लिया था केक में डालने के लिए, और चॉकलेट पूरा ख़त्म हो गया था। फिर मैं इधर से शो ऑफ कर रही थी हमारे चाकू से। फिर इतना तो चॉकलेट आया, उसके बाद जो केक था वो हो रहा था अच्छे से, और आप लोग देख सकते हो थोड़ा थोड़ा बेक हो रहा है। पता नहीं कैमरे को क्या हो गया था बीच में। फिर मेरी मम्मी ने बोला कि बाद में अगर लास्ट में डालेगी तो अगर ना रहे तो अभी डाल दे तू। तो ये थोड़ा सा चॉकलेटी टेस्ट लाएगा और बहुत टेस्टी लगेगा, तो तू अभी डाल दे। तो हमने पूरा का पूरा चॉकलेट इधर डाल दिया, मतलब थोड़ा सा भी नहीं छोड़ा, सारा का सारा डाल दिया। एकदम जो पाउडर बन गया था उसको तक डाल दिया, और फिर से उसको घुसाने का कोशिश किया, जो कि घुस नहीं रहा था। उसको फिर और एक जो ट्रे था उसको निकाला और उसको घुसा दिया, और ये बहुत ही गर्म था। अगर ये किसी का हाथ में लग गया ना तो सोचना कि उसका हाथ तो गया काम से। कम से कम 1 महीना वो अपने हाथ से खाना नहीं खा पाएगा। फिर मैंने उधर से नाइफ़ भी निकाल लिया, कि अगर नाइफ़ में लगा, अगर नाइफ़ ख़राब हो गया तो मेरी मम्मी मुझे ख़राब कर देगी, और मैं ज़्यादा काम नहीं करती। तो मेरी मम्मी ने बोला कि ये छोटे छोटे जो पोटैटोज़ होते हैं ना, उसको मैंने बॉयल कर दिया है, अभी उसको ऊपर का छिलका जो है उसको निकाल। मैंने मम्मी को बोला कि मुझसे नहीं होगा, लेकिन मम्मी ने फिर भी लगा दिया, पता नहीं क्यों। फिर मुझसे हो नहीं रहा था तो मेरी मम्मी भी आ गई और हेल्प करने लगी। मेरी मम्मी जा रही थी, आ रही थी, चाय पी रही थी, ओयो खा रही थी, बाप रे।
फिर मैंने उसको मतलब थोड़ा सा छू लिया और फिर हमारा केक भी रेडी हो गया। ये बहुत ही स्पॉन्जी बना था और टेस्टी बना था।